हेलो नमस्कार मित्रों, आज आपको हम इस पतल वेदा चैनल के माध्यम से बताने जा रहे हैं कि ये जो पतंजलि प्रोडक्ट जो लीवर का दवाई है, इसको आप कैसे इस्तेमाल करेंगे, कितने जड़ी बूटी मिला हुआ है और कितने प्रकार के हैं लीवामृत में देख पा रहे हैं, जिससे आपके लीवर की काफ़ी सुरक्षा मिलती है और बिल्कुल सस्ते प्राइस में। लगभग देखेंगे ये 90 रुपये के आसपास में इसका प्राइस है। और सेहत का पूरा ख्याल, ये देख रहे हैं उसका, ये अंदर का जो पैक वाला जो डिब्बा है वो ये है। शीशी जो देख रहे हैं प्लास्टिक के बोतल में पैक है दोस्तों। 14 जड़ी बूटी का मोहर मरा हुआ है और मुरई चाली का क्या क्या मिला हुआ लिखा हुआ है। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं 2 मुना सुबह 2 मुना शाम, और इससे आपका लीवर काफ़ी सुरक्षित रहेगी और बाजारू सामान से बचे। और ये है आरोग्य बट्टी। आरोग्य बट्टी एक ऐसा है टेबलेट कि इसमें लगभग 80 के आसपास टेबलेट होगा और दाम वही ये 60 रुपये के आसपास में है। और देख पा रहे हैं ये पतंजलि प्रोडक्ट का है, जो आपको पतल वेदा के माध्यम से बताया जा रहा है। इसमें जो मात्रा दिया गया है वो नीम और गिलोय और तुलसी का मात्रा है, जो रोगों से लड़ने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, आपको इम्यूनिटी को बूस्ट करके रखता है। और ये देख रहे हैं अश्वगंधा कैप्सूल। अगर आपको कमजोरी और थकान महसूस होता हो या बार बार बीपी लो का शिकायत हो, तो इसे 1 कैप्सूल सुबह और 1 कैप्सूल शाम, देख रहे हैं, सामान्य उपयोग से लेना है पानी के साथ, या चाहे तो दूध के साथ भी ले सकते हैं। और देखिए इसकी प्राइस है, प्राइस 90 रुपये के आसपास में है। पहले 50 में भी आता था दोस्तों। 2 पत्ता रहता है, 10 कैप्सूल देख पा रहे हैं। एक 45 का है, एक और सुबह शाम लेना है दोस्तों। और कितने लोगों को खांसी जो है छूट नहीं पाती है, तो उनके लिए भी ये श्वासारी प्रहर, जो श्वासारी प्रहर है, ये बड़ी ही ज़बरदस्त है। और कंठामृत तो और भी ज़बरदस्त है। ये 2-2 टेबलेट अगर रख लेते हैं मुंह में, चबाना नहीं है, घोटना नहीं, केवल चूसना है। पानी 1 घंटे बाद तक पीना है, जब तक मुझे पानी नहीं पीना है। आपको सूखी खांसी को राहत, और एक कफ बन रहा हो अगर कफ, तो ये श्वासारी प्रवाही जो है आपको इस्तेमाल करना है 2 मुना सुबह 2 मुना शाम। और उम्र के हिसाब से आपको ये डोज लेना है। 80 रुपये दाम है इसका। 2 मुना, इसी मुना के ढक्कन से 2 ढक्कन लेना है। और ऐसे भी ये स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़्यादा है, जो आपको अच्छा है, जो औषधि आयुर्वेदिक है, सेहत को ध्यान में रखते हुए है। ये केमिकल की मात्रा बिल्कुल बुझे तो ना के बराबर ही। और ऐसे अगर समस्या आता है तो आप आयुर्वेदिक ही अपनाएं। धन्यवाद मित्रों।